देसूरी क्षेत्र में शुक्रवार को हुई झमाझम बारिश के चलते एक और बांध राजपुरा भी ओवरफ्लो हो गया। सादड़ी में शाम तक 85 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। इसके चलते राजपुरा बांध में आवक बढ़ने से तेजी से जल स्तर बढ़ा। इसी के साथ शाम होते होते बांध ओवरफ्लो हो गया। इस बांध की कुल भराव क्षमता 22 फीट है। वह 80.69 MCFT है। क्षेत्र में कुल 9 सिंचाई बांध हैं। पिछले दिनों रणकपुर व सैली की नाल बांध ओवरफ्लो हो गए थे, जबकि 6 बांधों में पानी की आवक तेजी से जारी है।